अब नाइट्रोजन डालने का प्रोसेस जारी है। ये हमारे अमित टेक्नीशियन साहब हैं ये, और ये हमारे कुलदीप भाई। चिलर का कोई सा भी काम हो ये फटाफट निपटा देते हैं बैठ कर। देखो नाइट्रोजन डल रही है अभी ये। सर कितनी नाइट्रोजन डालोगे इसमें? 150 पॉइंट प्रेशर। फिर टेस्टिंग का काम चालू होएगा। देखते इसकी गेट चीज चेंज हुई थी यहाँ से, ये वाली दोनों तरफ की गैसकेट चेंज हुई थी इनकी। यहाँ से बार बार गैस लीकेज हो जा रही थी। कंफर्म नहीं हो रहा था गैस, प्रेशर ज़्यादा डाला जब पता चला कहाँ से गैसकेट लीकेज निकली है। देखो इस प्रकार की गैसकेट होती है इसमें, एक ही है, ये लेफ्ट की और ये राइट हैंड की। धीरे धीरे उठेगी सुई बहुत। खोल यार और तो खोल। दूसरा भाग जब आएगा हम गैस डालेंगे इसमें। आज नाइट्रोजन डाल के प्रेशर होल्ड पर दिया जाएगा और सारी टेस्टिंग होगी। लीकेज चेक करने का प्रोसेस जारी। ये हमारे अमित भाई लीकेज चेक कर रहे हैं। आगे वाला है पीछे लगा ना इसके, यहाँ छोड़ दिया। बादल पीछे कराने यार, ये बादल के पीछे यहाँ नाइट्रोजन बंद कर दिया। नाइट्रोजन बंद कर दिया। नाइट्रोजन बंद कर दिया। 120 का हो गया ना। बादल पे लगे, इन दो बादलों में